अस्सलाम वालेकुम। ये हम जन्नत आबशार की तरफ जा रहे हैं और यूबिया से ऊपर। भाई कितनी दूर है? पता है नहीं। कितनी दूर है? अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। क्या कुदरत के नज़ारे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह लकल हम्द व लकश शुक्र। माशा अल्लाह ला कुव्वत। वो नीचे पर पकोड़े खाए ये वापसी पे ठहर। अभी चलो वो गाड़ी आएगी क्या खूबसूरत मंजर है और बहुत ही खूबसूरत है। सलाम। अस्सलाम वालेकुम। ये सारे लोग वाटरफॉल की तरफ जाते हुए और इंतहाई खूबसूरत है। जितनी कुदरत की तारीफ़ की जाए कम है। या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबग़ी लिजलाली वजहिक व अज़ीम सुल्तानी। अल्हम्दुलिल्लाह लकल हम्दु व लकश शुक्र। माशा अल्लाह ला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। ये हमज़ा भाई भागते हुए। अस्सलाम वालेकुम। इंतहा की खूबसूरत कुदरत का नज़ारा। कुछ नहीं, हर चीज़ ऊपर से नीचे तक माशा अल्लाह। जितनी अल्लाह ताला की तारीफ़ की जाए कम है। इंतहाई खूबसूरत बनाया है। वैसे भी वो बहुत ही खूबसूरत मुसव्विर है। बनाने वाला तख्लीक़कार भी वही है। और जब अल्लाह ताला ने क्या खूबसूरत मनाज़िर बनाए इंसान के लिए, पूरी दुनिया तख्लीक़ की। और इस मौके पर अल्लाह ताला ने अपने महबूब के लिए जो पूरी दुनिया बनाई, अब हम उनके लिए हमारा दुरूद शरीफ पढ़ना भी ज़रूरी है उन पर। अल्लाह ताला हमें हर वक्त उन पर दुरूद पाक पढ़ना। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद रज़ियल्लाहु अन्ना मुहम्मदन मअहू व अहलि। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमा। चप्पल तो दे देता। कुछ नहीं होगा। और गीला हो गया। ठीक है। अस्सलाम वालेकुम। सुभान अल्लाह। यार जूते उसमें डाल लें, चप्पल दे दो।
वो खूप पिवत निघल्या मला